पेट फसया हुआ श्रोमणी कमेटी स्टे वापस नहीं लेंदी। जिन्ना देर श्रोमणी कमेटी स्टे वापस नहीं लेंदी है धरना लगातार इतने चलू। लगातार जिहड़ा श्रोमणी कमेटी वाली मीटिंगा करते रहे, मैं लगातार वह किसान मोर्चे वालों मीटिंगा च शामिल हुंदा रहा। दो बारी साढ़े नाल जिहड़ा है प्रैस कॉन्फ्रेंसा हुई ने, उहदे विच तय होया सी स्टे वापस लवांगे। श्रोमणी कमेटी का वकील उह साफ मुकर गया भी असीं इक मरला भी नहीं जमीन देणगे। ये श्रोमणी कमेटी वाले श्रोमणी अकाली दल बादल दे आगू बार बार लगातार समझौते करके साढ़े तो मुकर रहे हैं, लगातार मुकर। असीं गए संयुक्त किसान मोर्चे वालों सुखबीर बादल दे पिंड बादल आ, उत्थे जिहड़े इत्थे दे लोकल लीडर सीगे कमालपुर होरी इकबाल सिंह झूंदा। मुख्यमंत्री पंजाब सरदार भगवंत सिंह मान वालों 5 अगस्त 2022 नूं मस्तुआना साहिब विखे 25 एकड़ के उपर एक मैडिकल कॉलेज बनता जिहड़ा नींह पत्थर रखा गया, लेकिन उस तो थोड़े चिर बाद यह पूरा मामला जिहड़ा विवादां दे विच आ जांदा है। श्रोमणी कमेटी स्टे लै लैंदी है कि उत्थे कॉलेज नहीं बनना चाहिदा, तां उस तो बाद लगातार 1 महीने बाद मस्तुआना साहिब विखे एक धरना शुरू हो जाता वड्डा आस पास के पिंडां दे लोकां दा। लोक जिहड़ा मैडिकल कॉलेज बनाउण दी मंग नूं लैके धरना दिंदे ने, पर लेकिन लगातार वो 11 महीने लगातार चलता रहिंदा है। कदे मस्तुआना साहिब चलता, कदे SCPC दे साबका प्रधान गोबिंद सिंह लौंगोवाल दे घर दे बाहर लौंगोवाल विखे कई महीने चलता हैगा। उस तो बाद हुण उस तो बाद धरना जिहड़ा चंडीगढ़ जिहड़ा नैशनल हाईवे आ बठिंडा हाईवे आ जिहड़ा तुसीं देख सकदे हो उत्थे हुण शिफ्ट हो चुके पिछले कई महीनों तो, तुहानूं तस्वीरां उत्थे नज़र आउणगियां। श्रोमणी अकाली दल दे जिहड़े प्रधान ने सुखबीर सिंह बादल उन्हां दी तस्वीरां ने, SCPC दे जिहड़े कह सकदे आ अधिकारी ने प्रधान ने उन्हां दी तस्वीरां ने। ਤਾਂ ਇਹ ਪੂਰਾ ਧਰਨਾ ਪਿੰਡ ਦੇ ਲੋਕ ਨੇ ਜਿਹੜੇ ਆਸ ਪਾਸ ਦੇ ਜਿਹਦੇ ਵਿੱਚ ਮਹਿਲਾਵਾਂ ਨੇ ਵੱਡੀ ਗਿਣਤੀ 'ਚ ਉਹ ਇੱਥੇ ਪਹੁੰਚਦੀਆਂ ਨੇ, ਆਸ ਪਾਸ ਦੇ ਲੋਕ ਪਹੁੰਚਦੇ ਨੇ। ਸਵੇਰੇ 11 ਵਜੇ ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ 3 ਵਜੇ ਤੱਕ ਜਿਹੜਾ ਇਹ ਧਰਨਾ ਚੱਲਦਾ ਹੈ। ਪਰ ਜੇ ਦੂਜੇ ਪਾਸੇ ਅਗਰ ਮੈਡੀਕਲ ਕਾਲਜ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਬਣ ਰਿਹਾ, ਆਖਿਰ ਕਾਰਨ ਕੀ ਹੈ, ਤਾਂ SCPC ਦਾ ਤਰਕ ਹੈ ਕਿ ਜੁਲਾਈ ਮਹੀਨੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮੁੱਖ ਮੰਤਰੀ ਪੰਜਾਬ ਨੂੰ ਇੱਕ ਚਿੱਠੀ ਲਿਖੀ ਜਾਂਦੀ ਹੈ। ਚਿੱਠੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਿਹਾ ਜਾਂਦਾ ਕਿ ਜਿਹੜੀ 25 ਏਕੜ ਜ਼ਮੀਨ ਆ, 25 ਏਕੜ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ 17 ਏਕੜ ਜ਼ਮੀਨ ਆ ਜਿਹੜੀ ਉਹ SCPC ਦੀ ਉਹਦੇ ਉੱਪਰ ਜਿਹੜਾ ਕਹਿ ਸਕਦੇ ਆ ਅਧਿਕਾਰ ਹੈਗਾ। ਸਿਰਫ ਉਹ ਕਹਿ ਰਹੇ ਨੇ ਕਿ SCPC ਤੋਂ 17 ਏਕੜ ਜ਼ਮੀਨ ਆ ਜਿਹੜੀ ਉਹ ਲਈ ਜਾਵੇ, ਪਰ SCPC ਦਾ ਸਾਫ ਤੌਰ 'ਤੇ ਕਹਿਣਾ ਹੈ ਕਿ ਮੁੱਖ ਮੰਤਰੀ ਵੱਲੋਂ ਚਿੱਠੀ ਨਹੀਂ ਭੇਜੀ ਜਾਂਦੀ, ਉਹਦਾ ਚਿੱਠੀ ਨਾਲ ਜਵਾਬ ਮੰਗਿਆ ਜਾਂਦਾ, ਕੁਛ ਨਹੀਂ ਆ ਰਿਹਾ ਕਿ ਅਸੀਂ ਜ਼ਮੀਨ ਦੇਣ ਨੂੰ ਤਿਆਰ ਹਾਂਗੇ। ਪਰ ਇਸੇ ਦੇ ਚੱਲਦੇ ਹੋਏ ਜਿਹੜਾ ਕਹਿ ਸਕਦੇ ਹਾਂ ਜਿਹੜਾ ਕਿ ਕਾਲਜ ਦੀਆਂ ਕਲਾਸਾਂ ਸੀ ਜਿਹੜੀਆਂ ਮਾਰਚ 2023 ਦੇ ਵਿੱਚ ਲੱਗਣੀਆਂ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋਣੀਆਂ ਸੀ ਉਹ ਨਹੀਂ ਹੋਈਆਂ। ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਲੋਕ ਨੇ ਇੱਥੋਂ ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਹਰ ਰੋਜ਼ ਇੱਥੇ ਧਰਨੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਉਂਦੇ ਨੇ। ਬਾਪੂ ਜੀ ਕੀ ਨਾਮ ਆ ਤੁਹਾਡਾ? ਮੈਂ ਦਰਸ਼ਨ ਸਿੰਘ ਕੁੰਦਰ ਆ, ਜ਼ਿਲ੍ਹਾ ਸਕੱਤਰ ਕਿਰਤੀ ਕਿਸਾਨ ਯੂਨੀਅਨ। ਅੱਛਾ, ਪਹਿਲਾਂ ਤਾਂ ਦੱਸੋ ਵੀ ਧਰਨਾ ਲਗਾਤਾਰ 11 ਮਹੀਨੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਧਰਨਾ ਦਿੰਦੇ ਨੂੰ ਇੱਥੇ ਹੋ ਗਏ, ਕੀ ਕਾਰਨ ਆ? ਹੁਣ ਪੇਚ ਕਿੱਥੇ ਫਸਿਆ ਹੋਇਆ, ਤੁਸੀਂ ਕਿਉਂ ਇੱਥੋਂ ਨਹੀਂ ਜਾ ਰਹੇ? ਪੇਚ ਫਸਿਆ ਹੋਇਆ ਸ਼੍ਰੋਮਣੀ ਕਮੇਟੀ ਸਟੇ ਵਾਪਸ ਨਹੀਂ ਲੈਂਦੀ। ਜਿੰਨਾ ਚਿਰ ਸ਼੍ਰੋਮਣੀ ਕਮੇਟੀ ਸਟੇ ਵਾਪਸ ਨਹੀਂ ਲੈਂਦੀ ਇਹ ਧਰਨਾ ਲਗਾਤਾਰ ਇੱਥੇ ਚੱਲੂ। ਇਹ ਲੋਕ ਆ ਜਿਹੜੇ ਅਸੀਂ ਲੋਕ ਹਾਂ, ਅਸੀਂ ਸਾਰੇ ਗੁਰਦੁਆਰਾ ਅੰਗੀਠਾ ਸਾਹਿਬ 'ਚ ਸਹੁੰ ਖਾ ਕੇ ਆਏ ਹਾਂ ਵੀ ਜਿੰਨਾ ਚਿਰ ਸ਼੍ਰੋਮਣੀ ਕਮੇਟੀ ਹੈ ਜਿਹੜੀ ਉਹ ਸਟੇ ਵਾਪਸ ਨਹੀਂ ਲੈਂਦੀ, ਇਹਦੀ ਕਾਲਜ ਦੀ ਸਾਰੀ ਸਰਕਾਰ ਸ਼ੁਰੂ ਨਹੀਂ ਕਰਦੀ, ਉਨਾ ਚਿਰ ਸਾਡਾ ਧਰਨਾ ਇੱਥੇ ਜਾਰੀ ਰਹੂ। ਬੇਸ਼ੱਕ ਇਹ ਸਾਲ ਚੱਲ ਜੇ, 2 ਸਾਲ ਚੱਲ ਜੇ, ਧਰਨਾ ਲਗਾਤਾਰ ਇੱਦਾਂ ਹੀ ਚੱਲਦਾ ਰਹੂਗਾ। ਅਸੀਂ ਇਹ ਲੋਕਾਂ ਦਾ ਵਿਰੋਧ, ਸਰਦੀ ਹੋਈ, ਗਰਮੀ ਹੋਈ, ਸਾਰਾ ਕੁਝ ਤੁਹਾਡਾ ਇੱਥੇ ਧਰਨਾ ਦੀ ਵਿੱਚ। ਗੋਬਿੰਦ ਲੌਂਗੋਵਾਲ ਦੇ ਘਰ ਮੂਹਰੇ ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਧਰਨਾ ਦਿੱਤਾ? ਪੂਰੀ ਸਰਦੀ ਉੱਥੇ 3 ਮਹੀਨੇ ਸਰਦੀ ਦੀ, ਜਦੋਂ ਜਨਵਰੀ ਅਤੇ ਦਸੰਬਰ ਦਾ ਮਹੀਨਾ ਪੂਰੀ ਠੰਡ ਦਾ ਹੁੰਦਾ, ਉੱਥੇ ਪੂਰੀ ਅਸੀਂ ਠੰਡ ਦੇ ਦੌਰਾਨ ਉੱਥੇ 3 ਮਹੀਨੇ ਬੈਠੇ ਹਾਂ। ਉਹ ਜਿਹੜੇ ਉੱਥੇ ਦੇ ਲੋਕ ਆ ਸਾਡੇ ਥੱਲੇ ਪਾਣੀ ਵੀ ਛੱਡਦੇ ਰਿਹਾ। ਆਹ ਜੂਨ ਦਾ ਮਹੀਨਾ ਜਦੋਂ ਕਹਿੰਦੇ ਹੁੰਦੇ ਐਡੀ ਅੱਤ ਦੀ ਗਰਮੀ ਹੁੰਦੀ ਆ, ਜਿਹਦੇ 'ਚ ਗੁਰੂ ਅਰਜਨ ਦੇਵ ਸ਼ਹਾਦਤ ਪ੍ਰਾਪਤ ਕੀਤੀ ਗਈ। ਆਹ ਜੂਨ ਦੇ ਮਹੀਨੇ 'ਚ ਜਿਹੜੀ ਸੜਕ ਹੈਗੀ ਉਹ ਅੱਗ ਛੱਡਦੀ ਹੁੰਦੀ ਆ। ਸਾਡੇ ਬਜ਼ੁਰਗ ਨੇ ਜਿਹੜੇ ਉਹ ਵੀ ਇੱਥੇ ਬੈਠੇ ਨੇ, ਸਾਡੀਆਂ ਭੈਣਾਂ ਨੇ 80-80 ਸਾਲ ਦੀਆਂ ਮਾਵਾਂ ਨੇ, ਉਹ ਵੀ ਇੱਥੇ ਬੈਠੀਆਂ ਨੇ। ਇਹ ਸਾਰਾ ਜਿਹੜਾ ਹੈਗਾ ਸਰਦੀ ਅਤੇ ਗਰਮੀ ਦਾ ਸੰਤਾਪ ਜਿਹੜਾ ਢੰਡਾਇਆ ਸੀ, ਇਹ ਦੋ ਚੀਜ਼ਾਂ ਦਾ ਇਹ ਕਹਿ ਰਹੇ ਨੇ। ਤੁਸੀਂ ਸ਼੍ਰੋਮਣੀ ਕਮੇਟੀ ਨੂੰ ਜ਼ਿੰਮੇਵਾਰ ਮੰਨ ਰਹੇ ਹੋ, ਪਰ ਕਿਤੇ ਨਾ ਕਿਤੇ ਇਹ ਕਹਿ ਰਹੇ ਜਾ ਰਹੇ ਕਿ ਜਿਹੜਾ ਧਰਨਾ ਹੈ ਉਹ ਸਿਆਸਤ ਤੋਂ ਪ੍ਰੇਰਿਤ ਹੈ, ਕਿ ਤੁਹਾਡੇ ਤੁਸੀਂ ਆਸ ਪਾਸ ਦੇ ਲੋਕ ਹੋ ਜਾਂ ਫਿਰ ਮਗਰੋਂ ਸਰਕਾਰ ਦਾ ਵੀ ਕੋਈ ਇਹ ਵੀ ਧਰਨਾ ਲਾਇਆ ਜਾਵੇ? ਬਿਲਕੁਲ ਨਹੀਂ, ਅਸੀਂ ਵੱਖ ਵੱਖ ਜਥੇਬੰਦੀਆਂ ਲੋਕ ਹਾਂ। ਆਹ ਧਰਨੇ ਦੇ ਵਿੱਚ 4-5 ਕਿਸਾਨ ਜਥੇਬੰਦੀਆਂ ਨੇ, ਕਿਰਤੀ ਕਿਸਾਨ ਯੂਨੀਅਨ ਹੈ, ਭਾਰਤੀ ਕਿਸਾਨ ਯੂਨੀਅਨ ਏਕਤਾ ਡਕਾਉਂਦਾ, ਭਾਰਤੀ ਕਿਸਾਨ ਯੂਨੀਅਨ ਏਕਤਾ ਗ੍ਰਾਂ ਹੈਗੀ, ਜਮਹੂਰੀ ਕਿਸਾਨ ਸਭ ਹੈਗੀ, ਭਾਰਤੀ ਕਿਸਾਨ ਯੂਨੀਅਨ ਰਾਜ ਵਾਲੇ ਇਲਾਕੇ ਦੇ ਲੋਕ ਨੇ, ਸਾਰੇ ਅਸੀਂ ਜਥੇਬੰਦੀਆਂ ਦੇ ਲੋਕ ਹਾਂ। ਅਸੀਂ ਕਿਸੇ ਨਾ ਬਾਬੇ ਦੇ ਬਿਠਾਏ, ਨਾ ਸਰਕਾਰ ਦੇ, ਜਦੋਂ ਕਿਤੇ ਸਰਕਾਰ ਦੇ ਖਿਲਾਫ਼ ਆਉਂਦਾ, ਜਿੱਦਾਂ ਹੁਣ ਸੰਗਰੂਰ ਧਰਨਾ ਲੱਗਿਆ ਰਿਹਾ, ਕਾਂ ਜਿਹੜੇ ਮੁੰਡੇ ਦਾ ਕਤਲ ਹੋ ਗਿਆ, ਅਸੀਂ ਉਹਦੇ ਖਿਲਾਫ਼ ਵੀ ਸਰਕਾਰ ਦੇ ਖਿਲਾਫ਼ ਬੋਲਦੇ ਰਹੇ। ਅੱਛਾ, ਜਿਹੜੀ ਹੁਣ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਸ਼੍ਰੋਮਣੀ ਕਮੇਟੀ ਵੱਲੋਂ ਵੀ ਸੰਗਰੂਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਜਿਹੜੀਆਂ DC ਸਾਹਿਬ ਨਾਲ ਵੀ ਮੀਟਿੰਗਾਂ ਕੀਤੀਆਂ ਗਈਆਂ, ਉਹ ਉੱਥੇ ਜਾ ਕੇ ਲੈਟਰ ਦੇ ਕੇ ਆਏ ਕਿ ਅਸੀਂ ਤਿਆਰ ਹਾਂ ਕਾਲਜ ਬਣਾਉਣ ਨੂੰ। ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਵੀ ਤਾਂ ਮੀਟਿੰਗਾਂ ਹੁੰਦੀਆਂ ਹੋਣਗੀਆਂ, ਉਹਦੇ ਨੁਮਾਇੰਦੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਆਉਂਦੇ ਹੋਣਗੇ, ਤੁਸੀਂ ਜਵਾਬ ਮੰਗਿਆ ਹੋਊਗਾ, ਧਰਨੇ ਦਿੱਤੇ ਨੇ ਉਹਨਾਂ, ਉਹ ਕੀ ਕਹਿੰਦੇ? ਮੈਂ ਲਗਾਤਾਰ ਜਿਹੜਾ ਸ਼੍ਰੋਮਣੀ ਕਮੇਟੀ ਵਾਲੀ ਮੀਟਿੰਗਾਂ ਕਰਦੇ ਰਿਹਾ, ਮੈਂ ਲਗਾਤਾਰ ਉਹ ਕਿਸਾਨ ਮੋਰਚੇ ਵੱਲੋਂ ਉਹ ਮੀਟਿੰਗਾਂ 'ਚ ਸ਼ਾਮਿਲ ਹੁੰਦਾ ਰਿਹਾ। 2 ਵਾਰੀ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਪ੍ਰੈਸ ਕਾਨਫਰੰਸਾਂ ਹੋਈਆਂ ਨੇ, ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਤੈਅ ਹੋਇਆ ਸੀ ਸਟੇ ਵਾਪਸ ਲਵਾਂਗੇ।
पहला तो गुरुद्वारा नानकियान साहब च होया, उतों असी घोल वापस लिया। फिर उस तो बाद चार जिहड़ा हैगा फरवरी साडा गुरुद्वारा महल मुबारक चारे धिरां दा बैठ के समझौता होया, जिहदे विच श्रोमणी कमेटी वल्लों गोबिंद सिंह लौंगवाल, तेजा सिंह कमालपुर, बलदेव सिंह माना, आ अकाल कौंसल वल्लों जसवंत सिंह खैरा, गुरजंट सिंह, मनजीत सिंह कुकी कोचा, तो अंगीठा साहब वालों बाबा दर्शन सिंह, मास्टर जसवंत सिंह, बाकी किसान मोर्चे वालों असी सत अठ आगू सी, साडे नाल लिखती समझौता है भी यह जिहड़ा 25 एकड़ हैगा जिहदे च 8 एकड़ तां बाबे होरां दी जमीन बह लई हुई है, बाकी 17 एकड़ रह गई, भी जिहड़ा केस श्रोमणी कमेटी का इहदे नाल चलदा अकाल कौंसल नाल, भी उहदे विचों जिहड़ी 25 एकड़ जमीन आ उह बाहर कढ़ी जाऊगी, बाकी जिहड़ा केस चलदा उह सारियां धिरां सुतंत्र ने, जिद्दां केस चलदा चली जाण दो। पर जदों 10 मई दी तरीक हाई कोर्ट च आई, जिहड़ा इन्हां श्रोमणी कमेटी का वकील आ उह साफ मुकर गया भी असीं इक मरला भी नहीं जमीन देणगे। इह श्रोमणी कमेटी वाले श्रोमणी अकाली दल बादल दे आगू बार बार लगातार समझौते करके साडे तों मुकर रहे ने। अच्छा, एक चीज़ होर देखने मिली ने धरने के उपर, तुसीं वड्डे वड्डे बोर्ड लाए ने धरने के, तो कई जिहड़े लीडर ने भावें सुखबीर सिंह बादल होण, SCPC दे प्रधान होण, तुसीं उन्हां दीआं तस्वीरां लाईआं ने, हार पाए ने? तस्वीर लाइया ने, लोग साढ़े नाल लगातार मुकरे, असीं गए संयुक्त किसान मोर्चे वालों सुखबीर बादल दे पिंड बादल, उत्थे जिहड़े इत्थे दे लोकल लीडर सीगे कमालपुर होरी, अकबाल सिंह झूंदा, गोल्डी, ये सारे उत्थे सीगे, उत्थे इन्हें बादल ने ड्यूटी लाई अकबाल सिंह झूंदा की, भी तुसीं इह मसला हल कराउणा, क्योंकि जिले के प्रधान ने अकबाल सिंह झूंदा, पर मसला फिर उत्थे दी उत्थे इस गल नूं 1.5 महीना हो गया। आ जिहड़ा गोल्डी है बिंदरजीत गोल्डी, इह भी साडे कोले लगभग 25-26 दिन, इह भी कहिंदा भी मैं तुहाडा समझौता कराऊंगा, पर गल उसी दी परनाला उत्थे दी उत्थे है, उह कहिंदा भी सरकार नूं कहो इदां करके, असीं जिद्दे ये साडे कोले आया है एक किस्म दा सालस बन के, असीं कहा भी असीं सरकार नूं नहीं कह सकदे, असीं तां सरकार नूं फिर कह सकदे जे श्रोमणी कमेटी स्टे वापस लैंदी, असीं फिर सरकार दे खिलाफ धरना लावांगे। जे अगर उह कह रहे ने कि सर चिट्ठी लिखी आ, धामी साहब ने चिट्ठी लिखी मुख्यमंत्री नूं, फिर तुसीं तुहाडी सरकार दे नाल भी कोई गल्लबात होई हो किसे अधिकारी नाल, बिल्कुल भी तुसीं उह चिट्ठी दा जवाब दे दो, जां फिर उन्हां नूं कह दो लिखती तौर ते, बिल्कुल नहीं, असीं साफ कहे इन्हां नूं, असी आ जिहड़ा इत्थे दे इलाके दे लोकां दा जथेबंदी ने, असीं सरकार नूं नहीं कहना हैगा, सिर्फ जिन्ना चिर स्टे वापस लैंदे नहीं तुसीं फिर सरकार इधर कालज नहीं बनाउणा चाहुंदी, असीं फिर भी इत्थे बैठेंगे सरकार खिलाफ बैठेंगे। उह कह रहे ने कि जिहड़े SCPC ने लैटर लिखिया भी कि मुख्यमंत्री सिर्फ SCPC नूं कह देण भी सानूं 17 एकड़ जमीन दे दो, असीं दे दिंदे आ, उह कुछ करन कहण ना कहण, असीं नहीं कहिंदे, आ लोक बैठे जिहड़े असीं नहीं कहिंदे सरकार नूं भी इदां करके, तुसीं कहो श्रोमणी कमेटी नूं, उहनां दोनां धिरां दा गा, असीं कहने असीं कहने इत्थे श्रोमणी कमेटी ना ही किसी जमीन से कब्जा, ना ही किसी गुरुद्वारे कि परची रसीद कट्टी जाते देखती, इसलिए असीं किदां कहांगे भी उदां करके सरकार नूं, असीं सरकार नूं बिल नहीं कुल नहीं कहिंदे, श्रोमणी कमेटी ने स्टे लैनी है, वो वापस ले नहीं, उहदे खिलाफ होने वाले समय इदों भी वड्डा घोल चलूगा। बिल्कुल, साफ तौर पर यह धरना जिहड़ा लगातार चल रहा, तुहानूं सुना दिंदे आ कि श्रोमणी अकाली दल वल्लों बिंदरजीत गोल्डी इस मामले के उपर की कह रहे हैं। श्रोमणी गुरुद्वारा प्रबंधक कमेटी ते श्रोमणी अकाली दल हमेशा यह चाहुंदा है कि इस स्थान पर जिहड़ा मैडिकल कॉलेज बनना चाहिए, संत महाराज अतर सिंह जी की तप स्थान है, तो इस स्थान पर जो मैडिकल कॉलेज बनता है तो सब तो वड्डी खुशी जिहड़ी है सानू होगी, पर नाल ही यह भी जरूरी है क्योंकि श्रोमणी गुरुद्वारा प्रबंधक कमेटी का जिहड़ा इस जगह के उत्ते इस जमीन के उत्ते जिहड़े दे नाल एक विवाद चल रहा है, वो जमीन के उत्ते उन्होंने हक हकूक बरकरार रहने चाहिए ने। देखो, श्रोमणी गुरुद्वारा प्रबंधक कमेटी किसी एक बंदे दी नहीं है, पूरी सिखा दी संस्था है, पर दूजे पासे जदों अज श्रोमणी गुरुद्वारा प्रबंधक कमेटी के प्रधान साहब ने पंजाब के मुख्यमंत्री भगवंत मान नूं चिट्ठी लिखी, तो चिट्ठी दे विच मैनूं ये दसो, वह मुख्यमंत्री साहब एडे वड्डे हो गए कि सिखा दी सरमौर संस्था श्रोमणी गुरुद्वारा प्रबंधक कमेटी नूं वह चिट्ठी का जवाब देना भी मुनासिब नहीं समझते। 20 जुलाई की चिट्ठी लिखी है, अज तक ना हाँ ते ना ना, दोनों के कोई जवाब नहीं दिता, हाँ ना चो कुछ तो जवाब दे ना। मैं तो इतने जथेबंदियों भी यही बेनती की थी कि सानू घट्टो घट एक पता तो लगे ना कि वह चाहते की ने, एक जे इस गल नूं भंबल भूसे च पा के रखना वह वक्री गल है, पर साडे वल्लों हमेशा एक कोशिश की जा रही है ते करदे रहांगे, ते नाले मुख्यमंत्री साहब नूं यह भी कहांगे कि इस स्थान ते मस्तूणा साहब की धरती ते मैडिकल कॉलेज बनना चाहिए, तो बना के हटियो, पर जिथे श्रोमणी गुरुद्वारा प्रबंधक कमेटी ते श्रोमणी अकाली दल है ते जिथे असी सारे हां जिले की जथेबंदी है, असी हर हीले हर कुछ संभव कोशिश कर रहे हैं कि संगत दीआं भावनावां नूं मुख रखते हुए ते श्रोमणी गुरुद्वारा प्रबंधक कमेटी के हक हकूकों नूं बरकरार रखते हुए ये मैडिकल कॉलेज बनाईए।
साफ तौर पर तुम बिनरजीत गोल्डी भी जरा सुनिया कि बिनरजीत गोल्डी का साफ तौर पर कहना कि जोड़े एस सी पी सी के प्रधान ने उन्होंने वालों मुख्यमंत्री चिट्ठी लिखी गई है पर मुख्यमंत्री जवाब नहीं देना चाहते। इलाके के लोग कह रहे हैं कि असी मुख्यमंत्री नहीं कहना, सरकार नहीं कहना क्योंकि इतने एस सी पी सी का कोई लेना देना नहीं है, पर धक्के इस जमीन के उपर डिक्का बनया जा रहा है। अगर हुण तक कॉलेज बन गया होंगे तो साडे बच्चे एडमिशन जिहड़ियां मिल गई होंदियां, साडे बच्चे जिहड़े इस मैडिकल कॉलेज के एडमिशन लै चुके होंगे। विक्की बोलर पंजाब तक संगरूर।